दुनिया में एक देश ऐसा भी है जो लोगों को खर्राटे देने के लिए 78,000 रुपीज दे रहा है। ब्रिटेन सरकार ने उन लोगों के लिए स्पेशल PIP स्कीम निकाली है जिन लोगों को लंबे समय से स्नोरिंग की प्रॉब्लम है, और लोगों को मंथली 78,000 रुपीज दिए जाएंगे जिस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। इसके लिए आपकी एज मिनिमम 16 ईयर्स होनी चाहिए और आपके पास ब्रिटेन की एक लीगल सिटीजनशिप होनी चाहिए। ब्रिटेन के सबसे बड़े गवर्नमेंट हॉस्पिटल NHS ने अपनी एक रिपोर्ट में ये बताया है कि स्नोरिंग की वजह से ही स्लीप एपनिया जैसी बड़ी बीमारी स्टार्ट होती है, और इसके लिए ब्रिटेन सरकार ने एक ऐसी स्कीम निकाली है जिससे लोग समय रहते ही अपना इलाज पहले ही करा लें। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए हमें फॉलो कर लें।